हेलो फ्रेंड्स, ये है अच्छे क्वालिटी का लैब्राडोर और ये है पंजाब लाइन का लैब्राडोर। इसको हमने केरला से मंगाया था ये डॉग को। ये केजी है और ये अच्छे क्वालिटी का लैब्राडोर है। इसको हम लोग है ना मेन मीटिंग के लिए यूज़ करते हैं और ये इतना मीटिंग के लिए इतना फास्ट है कि ये कोई भी फीमेल अगर हीट पे हो तो फिर वो मीटिंग के लिए एनी टाइम रेडी हो जाता है। और ये लैब्राडोर है ना, ये पंजाब को बाहर से आउट ऑफ कंट्री से इंपोर्ट किया हुआ है। और ये है ना फीमेल के लिए मेन मीटिंग के लिए ही इसको मंगा लिया था हमारे कैनल के लिए। ये और हमारे पूरा जगह है, ये पूरा हम कैनल सेटअप के लिए पूरा जगह खरीदी करके रखा हुआ है फ्रेंड्स। और ये है ना पूरा कर्नाटका में, ऑल ओवर कर्नाटका में ये पॉपुलर डॉग है। इसका नाम है सुल्तान। ये पूरा पॉपुलर डॉग है हमारा कर्नाटक का। और ये ऑल ओवर डिस्ट्रिक्ट मीटिंग के लिए सब जगह जाता फिरते रहता है। मीटिंग के लिए जाता है, पूरा सब ऑल ओवर कर्नाटका घूमता है। जो कोई भी मीटिंग के लिए आता है वही इसको व्हीकल लेके उनका जो कैब स्टार सर्विस है सब खत्म करके और रिटर्न हमारे कैनल को लेके डिलीवरी देके जाते हैं। और इसके जो पप्पीज भी होंगे ना वो सब रिंकल फेस वाले एकदम ह्यूज साइज के लैब्राडोर गिरेंगे बच्चे पूरा। और उसके पप्पीज क्या है ना, इसके कौन से टाइप के क्वालिटी के पप्पीज होंगे ये सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सभी बता दूंगा। और उसके पप्पीज पूरा रिंकल फेस वाले गिरेंगे भाई, पूरा हेड पूरा एकदम साइजिंग बोन अच्छे बोन देखो। और देखो इसका हेड का साइज देखो, इसका मसल देखो, फिर इसके बोन का साइज देखो, इसका बोन का साइज देखो फ्रेंड्स। ये मेरे हाथ का जो फोरआर्म्स है ना, इसका साइज इसका बोन का है। और उसका बॉडी वेट है 55 to 60 kgs। देखो फ्रेंड्स कैसा है, इसका साइज देखो, स्ट्रक्चर देखो, इसका टेल देखो, शॉर्ट टेल वाला लैब्राडोर का है। शॉर्ट टेल, बोन, हैवी बोन। और इसका है ना एक डेमो, एक मीटिंग वीडियो अभी मैं करके दिखाऊंगा। वो इसको हर कोई भी फीमेल अगर हीट पे हो तो फिर ये एनी टाइम रेडी हो जाएगा मीटिंग के लिए। अभी मैं इसको एक फीमेल छोड़ के दिखाऊंगा फ्रेंड्स। 2000 years later. दोस्तों ये फीमेल है मीटिंग करने वाले, ये ऑन हीट है फीमेल। और देखो इसका रिएक्शन, ये कैसा फीमेल के ऊपर कैसा रिएक्शन देगा। कम सुल्तान ऑन। देखो फ्रेंड्स सुल्तान और ये इसकी फीमेल ऑन हीट फीमेल लॉक हो गया। बहुत टाइम भी नहीं लिया फ्रेंड्स, ओनली 15 सेकंड में लॉक हो गया। ऐसा मेल है, ये रुकेगा नहीं, बहुत कम भी नहीं करेगा। विदिन 20 सेकंड में लॉकिंग हो जाएगा। लॉकिंग कंप्लीट होगा फ्रेंड्स।